गोल्डन प्लवर एक ऐसा परिंदा है जो अपनी हिजरत की वजह से मशहूर है। ये हर साल अमरीकी रियासत अलास्का से हवाई जजीरे तक 4000 किलोमीटर की मुसाफत 88 घंटों में बगैर रुके तय करता है। रास्ते में कोई जजीरा नहीं आता। जब साइंसदानों ने इस परिंदे पर तहकीक की तो पता चला कि इसे इस सफर के लिए 88 ग्राम फैट यानी चिकनाई की जरूरत होती है, जबकि इसके पास 70 ग्राम चिकनाई बतौर ईंधन होती है। लेकिन होना तो ये चाहिए था कि ये 800 किलोमीटर पहले ही अपनी मंजिल से गिर जाता, लेकिन ये पहुंच जाता है। जवाब जानकर आप शर्मिंदा रह जाएंगे कि ये परिंदा अकेले सफर करने के बजाय ये ग्रोहों में वी शेप में सफर करते हैं, जिसकी वजह से इन्हें हवा के दबाव का कम से कम सामना होता है और इस तरह इनकी 23% एनर्जी बच जाती है। 6 से 7 ग्राम चिकनाई इनकी रिजर्व रहती है जो ये हवा के मुखालिफ होने पर इस्तेमाल करते हैं। सवाल ये पैदा होता है कि एक नन्हे से परिंदे के ज़हन में ये कैसे आया कि इसे सफर के लिए इतनी चिकनाई दरकार है और वी शेप में सफर करना है। इस सूरत में हम अपनी मंजिल पर पहुंच जाएंगे।